3 दिन से भूखे कोमोडो ड्रैगन को पिटबुल की खुशबू आ जाए, क्या पिटबुल उसका शिकार बन पाएगा या खुद पिटबुल का शिकार बन जाएगा? पहले पिटबुल सपोर्टर्स लाइक और सब्सक्राइब करो। देखो, एक पिटबुल 250 के बाइट फोर्स के साथ शिकार को पकड़ के झपट्टे मारता है और अपने मस्कुलर बिल्ड के साथ 300 से 400 किलो वजन आराम से खींच सकता है। लेकिन क्या इतना सब ड्रैगन को हराने के लिए काफी है? बिल्कुल नहीं। देखो, कोमोडो एक डोमिनेटर शिकारी है जिसके पास पत्थर जैसी स्किन, चाबुक जैसी पूंछ, चाकू जैसे पंजे और सबसे खतरनाक बीमारियों से भरी लार है, जिससे घायल किए शिकार का पीछा करके उसे जिंदा ही निगल जाता है। क्या अभी भी लगता है पिटबुल जीत पाएगा? कमेंट करो।